Hello everyone, very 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 good evening everyone. Hello everyone, very good evening all of you. I'm Chalakon and Company Secretary Pavan Gahukar. Hello dear students, very good evening all of you. I'm Chalakon and Company Secretary Pavan Gahukar. Welcome to CA Foundation's class, Business and Commercial Knowledge ka एक जो चैप्टर है बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इसमें काफी सारे चेंजेस होते हैं. तो वी आर केटरिंग टू दैट बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में हम लोगों ने ऑलरेडी काफी सारी इंडियन कंपनीज केटर कर लिया, राइट फ्रॉम अडानी पोर्ट्स एंड स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स टू फ्लिपकार्ट. हम लोग ये सारी इंडियन कंपनीज केटर कर चुके हैं. आर एजेंडा ऑफ कंसर्न नाउ इज अमेजॉन के अलावा जो भी सारी ग्लोबल कंपनीज है, जैसे अमेरिकन एक्सप्रेस, एमएक्स बोलेंगे हम इसको प्यार से, देन फॉलोड बाय नेस्ले, माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन, आईबीएम कंप्यूटर, इंटेल कॉर्पोरेशन, हैवलेट पैकार्ड कॉर्पोरेशन, एप्पल, वॉलमार्ट, अमेज़न एंड गोल्डन सैक्स, ये सारी चीजें हमें केटर करनी है. सो गाइस, टुडेज एजेंडा, टुडेज लेक्चर इज अबाउट स्टार्टिंग अबाउट द ग्लोबल कंपनीज. और हम लोग आज के इस लेक्चर में एमएक्स, अमेरिकन एक्सप्रेस, नेस्ले, ठीक है, देन ये कौन सी कंपनी है, माइक्रोसॉफ्ट, इंटेल एंड आईबीएम, इन सारी कंपनीज के बारे में पढ़ने वाले हैं. और जो सबसे ठीक है, और जो सबसे या सो गाइस, लेट्स गेट द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस एंड हियर वी गो. द फर्स्ट ग्लोबल कंपनी दैट वी गोना स्टडी अबाउट इज एमएक्स, अमेरिकन एक्सप्रेस. क्या बिजनेस होगा इनका, एनी क्लू, एनी गेसेस गाइस, क्या बिजनेस होगा इनका? सॉरी, alright guys, yes, it started their business as a courier company, but now it is a financial service provider giant. So incorporation in 1850, headquarters New York City, a present head, the chairman and CEO, Mr. Stephen Squeri, and Jeffrey Campbell is the chief financial officer. So that's the leadership of American Express, 1850, purani company hai ye, it's a very old company, yeah. And Amex is an American multinational financial service corporation. The company is best known for its credit card, charge card and traveler's check business. In 2016, credit cards using Amex network accounted for 22.9% of total dollar volume of credit card transaction in the United States. Ab socho, US ki baat kar raha hu because it is an American company. So 22.9% of the total dollar volume ka credit card transaction ye Amex karwata hai. So it operates in 175 countries with 2,300 offices across the world. It's parent organization of the three major companies: American Express Travel Related Services, American Express Bank Limited, and American Express Financial Advisors. In India, the company offers a wide range of travel financial network service products. Amex established its first office in India in 1921 in Kolkata. So it has got its roots back then. Since then, it has become the leading travel-related service and banking organization in the country. Amex is considered as a pioneering in offshoring process to captive centers in India. Offshoring in a काम कहीं और होना, ऑफशोर का काम कहीं दूसरे कंट्री का काम. द कंपनी हैज सेट अप ग्लोबल बैक ऑफिस ऑपरेशन टू लेवरेज द स्किल मैन पावर अवेलेबल इन इंडिया. तो गाइस एक मिनट सुनो, एमएक्स का जो मेजर बीपीओ का काम है वो इंडिया में होता है. सारा बिजनेस प्रोसेसिंग का काम एमएक्स का इंडिया में होता है. American Express Private Limited, this center handles accounting and financial process for Amex business around the world. Amex Global Service Center, this center provides support to the company's card, finance and travel related business in the US. Amex was started in 1850 as an express mail business in New York. It was founded as a joint stock corporation by a merger of express companies owned by Henry Wells, William Fogo and John Warren Butterfield. इन्होंने तीनों ने मिलकर ये कंपनी बनाई है. तो अगर आप थोड़ा सा इनका इनका लोगो देखोगे, तो गाइस जस्ट चेक दिस आउट, देखो क्या है. ये एक बैग है, बड़ी सी सूटकेस टाइप का डब्बा, और उसको उसके ऊपर एक डॉग बैठा है. यहाँ पे भी डॉग बैठा है. तो गाइस बेसिकली ये एक कुरियर एजेंसी थी पहले, जैसे मैंने आपको कहा था टू बी अ लीडिंग, इनका विजन क्या, टू बी लीडिंग प्रोवाइडर फॉर पेमेंट सॉल्यूशंस वर्ल्ड वाइड एंड मिशन टू लेवरेज लोकल एंड ग्लोबल एक्सपर्टीज टू बी अ लीडिंग प्रोवाइडर ऑफ पेमेंट सॉल्यूशन फॉर आवर कस्टमर्स बाय डिलीवरिंग हाई क्वालिटी, इनोवेटिव एंड वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज व्हाइल मेंटेनिंग द हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स ऑफ गवर्नेंस एंड एथिक्स. सो मेजर इनका जो प्रोडक्ट है वो है ये कार्ड प्रोडक्ट्स, बट ऐसा नहीं है, कार्ड प्रोडक्ट के साथ साथ ये लोग नॉन कार्ड प्रोडक्ट्स में भी, ठीक है, अपने आप को एस्टैब्लिश करते हैं. ये बेसिकली सारी फाइनेंशियल सर्विसेज. फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में क्या कोई इंडियन कंपनी फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की लिस्ट में कभी आया है? कम ऑन गाइस, क्या कोई इंडियन कंपनी फॉर्च्यून 500 की ग्लोबल लिस्ट में आया है? कम ऑन, हमने डिस्कस किया ये, क्या कोई इंडियन कंपनी फॉर्च्यून 500 की ग्लोबल लिस्ट में आया है? एनीवन? नो वन? यस. सॉरी, anyone has any research? Ismail IT Studio definitely नहीं. तो गाइस आपके लिए आज का एक सवाल है, कौन सी इंडियन कंपनी को ग्लोबल 500 में लिस्ट में कभी जगह मिली है? 2023 में तो नहीं, पहले जगह मिली थी कभी. MX ranked 83rd on the Fortune 500 companies in 2023. MX ranked 83rd
ऑन द फॉर्च्यून 500 कंपनीज, और ये भी ये चेंज हुआ है 2022 की लिस्ट शीट होगा आपके इसमें अपडेट होगा आपके मॉड्यूल में आपके नोट्स में, और 2023 की फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन की लिस्ट में एमएक्स का रैंक है 63rd, बेस्ट एम्प्लॉय लिस्ट में कोई चेंज नहीं है 186th. Amex has added 6 lakh new merchants since 2017 in India. एक और चीज, जैसे इंडिया में प्राइवेट लिमिटेड होता है, पब्लिक लिमिटेड होता है, करेक्ट गाइस, ओपीसी होता है, am I right? वैसे हर कंट्री में, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स में प्राइवेट लिमिटेड पब्लिक लिमिटेड नहीं होता, वहां इनकॉर्पोरेशन होता है, INC. तो हर कंट्री का अपना अपना है. इंडियन कंपनीज फॉर एग्जाम्पल रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, अमेरिकन कंपनीज INC यूज करते हैं इनकॉर्पोरेशन, जर्मन कंपनीज यूज GmbH, स्विस कंपनीज लाइक नेस्ले यूज SA एट द एंड, एंड ब्रिटिश कंपनीज यूज PLC, पब्लिक लिमिटेड कंपनी. ठीक है, तो एक इंफॉर्मेशन बबल था, लाइक इन इंडिया वी यूज लिमिटेड और प्राइवेट लिमिटेड आफ्टर कंपनीज नेम टू आइडेंटिफाई द कंपनी इन पब्लिक कंपनी और प्राइवेटली ओन कंपनी. सिमिलरली एवरी कंट्री यूजेस इट्स ओन टर्म्स टू डिनोट अ कंपनी. फॉर एग्जांपल इनकॉर्पोरेशन और कॉर्पोरेशन और कॉर्पोरेशन और LLC इज यूज इन यूनाइटेड स्टेट्स टू डिनोट अ पब्लिक कंपनी, व्हाइल GmbH इज यूज इन जर्मनी टू डिनोट अ कंपनी विद लिमिटेड लायबिलिटी. सो गाइस ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी, बट दैट वॉज ऑल अबाउट एमएक्स अमेरिकन एक्सप्रेस. उसके बाद गुड फूड गुड लाइफ, कौन सी कंपनी कर रहे खाने का बोल दो इनको, खाने का पूछ लो इनको, एकदम सही जवाब. इनको ऑपरेशन है, ये भी पुरानी कंपनी है 1866, ओनरशिप ग्रुप इज नेस्ले, ये स्विट्जरलैंड की कंपनी है, स्विट्जरलैंड. वेवे इज द हेडक्वार्टर्स ऑफ नेस्ले इन स्विट्जरलैंड. चेयरमैन इज मिस्टर पॉल बल्क, CEO इज उल्फ मार्क श्नीडर, CFO इज एना मैंस. आई गेस CFO चेंज हुई है, यस गाइस, CFO, there's the change. So guys, Mr. Paul Bulk is the chairman. Anna Mans, this is the amendment. Nestle is a Swiss transnational food and drink company. It is the world's largest food, nutrition, health and wellness company. It has been the largest food company in the world. Nestle serves in 2000 plus brands across the globe. It has 418 plant facilities in 86 countries with its product available in 191 countries. It has a huge workforce of 3,52,000 people across the world. Kitne employees hai? 3,52,000 people. Nestle invest around CHF is Swiss franc, 1.5 billion in research and development every year. It has a worldwide network of 17 R&D and product testing centers. It covers over 100 different professional areas including nutritional science, life science, raw material ingredients and production process. Its mission is good food, good life, is to provide consumers with the best tasting, most nutritious choices in the wide range of food and beverage categories and eating occasions from morning to night. Nestle was founded 151 years ago as an Anglo-Swiss condensed milk company by Swiss confectioner. Confectioner yane jo bakery ke products banata hai usko confectioner kehte hain. Henry Nestle in 1866. In August 67, Charles and George Page established the Anglo-Swiss condensed milk company in Cham, Switzerland. In 1879, Nestle merged with milk chocolate inventor Daniel Peter. In 1905, companies moved to become Nestle and Anglo-Swiss condensed milk company. Nestle came to India in 1923. इनके सारे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं, कुकी डाफ, मैगी नूडल्स, नेस्कैफे, किटकैट, स्मार्टीज, नेस्क्विक, स्टॉफर्स, विटेल, मिल्कमेड्स, कार्नेशन आर वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर प्रोडक्ट्स एंड ब्रांड्स ऑफ नेस्ले. इतने सारे प्रोडक्ट्स हैं नेस्ले के. नेस्ले का पानी देख लेते हैं, सिर्फ पानी कितने टाइप का वाटर ब्रांड्स है इनके पास, चेक इट, चेक दिस आउट. Nestle has got 52 water brands, which includes Aqua Panna, Aquarelle, Buxton, Perrier, Pure Life, San Pellegrino, San Lorsano, and Vittel. So, guys, Nestle ka itna bada portfolio hai. Nestle ke jo main competitors hai, wo hai Unilever, Walmart, Amul, PepsiCo, Britannia, aur Pakinge Yi. Iske alawa, GlaxoSmithKline and Hudson Orgo, ye bhi major competitors hai. San Pellegrino in 1977, Spillers Pet Food in 1988, and Ralston Purina in 2002, Chef America in June 20, 2002, Delta Ice Cream in December 2005, Su Fushi International Limited in July 2011, Vitalflo CMD Pharma Limited, Prometheus Labs in 2012. ये सारे acquire की हुई companies हैं Nestle की.
नेस्ले हर किसी को अक्वायर नहीं कर पाती तो जॉइंट वेंचर कर लेती है। सीरियल पार्टनर्स वर्ल्ड वाइड विद जनरल मिल्स, बेवरेज पार्टनर्स वर्ल्ड वाइड विद कोका कोला, लैक्टलिस नेस्ले प्रोडक्ट्स फ्राइज विद लैक्टलिस 40-60% के रेशो में जेवी है, नेस्ले कोलगेट पामोले विद कोलगेट पामोले 50-50% का जेवी है। वर्ल्ड बिगेस्ट लार्जेस्ट कॉर्पोरेशन में इट हैज गॉट 50th रैंक 50 नेस्ले रैंक 300 फर्स्ट ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयज लिस्ट। सो गाइस दे पूरी कोशिश करती है कि पूरे वर्ल्ड में एकदम सही तरीके से काम करें। नेस्ले's बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैज डिसाइडेड टू डिस्ट्रीब्यूट एन अमाउंट अप टू CHF स्विस फ्रैंक 20 बिलियन टू नेस्ले शेयर होल्डर्स ओवर अ पीरियड ऑफ 2020 टू 2022 प्राइमरी इन द फॉर्म ऑफ शेयर बायबैक्स। नेस्ले इनॉग्रेटेड द इंस्टीट्यूट ऑफ पैकेजिंग साइंसेज द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इन फूड इंडस्ट्री टू एड्रेस द ग्लोबल चैलेंज ऑफ प्लास्टिक पैकेजिंग वेस्ट। यानी कहीं भी CSR करने की कोशिश कर रहा है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ इनके कदम है। नेस्ले गुड फूड गुड लाइफ पूछ सकते हैं, गुड फूड गुड लाइफ ये किसका स्लोगन है ऐसा पूछ सकते हैं। फॉलोड बाय माइक्रोसॉफ्ट। एक बात बताओ, माइक्रोसॉफ्ट के जो कलर्स है लोगों में चार, ये क्या बताते होंगे? एनी गेसेस? माइक्रोसॉफ्ट के चार कलर्स है क्या सजेस्ट करते होंगे? हाँ नो नो वन नो नथिंग दिस फोर कलर्स करेक्ट, वेरी गुड प्रणव। रेड फॉर पावर पॉइंट, ग्रीन फॉर एक्सेल, ब्लू फॉर बोलो वर्ड, नो बेटा वर्ड, एंड ऑरेंज फॉर आउटलुक। करेक्ट, वेरी गुड सुजन, आउटलुक बहुत बढ़िया। सो इनकॉर्पोरेशन 1975, हेडक्वार्टर्स वॉशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स, चेयरमैन सत्य नडेला, तुमने तो देखा ही होगा भाई को, करेक्ट है? सत्य नडेला इज द सीईओ एंड CFO इज एमी हुड, दैट्स द लीडरबोर्ड। माइक्रोसॉफ्ट इज एन अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक कंपनी, इट डेवलप्स मैन्युफैक्चर लाइसेंस सपोर्ट्स एंड सेल कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स पर्सनल कंप्यूटर्स सर्विसेज। इट्स बेस्ट नोन सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स आर माइक्रोसॉफ्ट विंडोज लाइन ऑफ OS, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सुइट एंड इंटरनेट एक्सप्लोरर एंड एज वेब ब्राउजर्स। Microsoft in India, Microsoft Corporation India is one of the fastest growing subsidiaries of Microsoft Corporation, the worldwide leader in software service and solution. Microsoft India story began in 1990. Microsoft runs 6 major business units in India. Kaun se India mein kaun se naam se inke business hai? Microsoft Research India, Microsoft India Private Limited, Microsoft IT India, Microsoft Services Global Delivery, Microsoft Corporation India Private Limited, Microsoft India Global Tech Support Center. Microsoft aise aise grow kiya hai dheere dheere and the man behind it is बिल गेट्स, ठीक है, यानी 1975 में, और पॉल एलन के साथ मिलके इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट ओपन किया है। तो क्या इनका पहला बिजनेस था विंडोज का या माइक्रोसॉफ्ट उनकी पहली कंपनी थी? जी ऐसा कुछ नहीं था। फिलोसॉफी क्या है इनकी? विजन टू बिकम टू हेल्प इंडिविजुअल्स एंड बिजनेस रियलाइज देयर फुल पोटेंशियल, मिशन टू एम्पावर एवरी पर्सन एंड एवरी ऑर्गेनाइजेशन ऑन द प्लैनेट टू अचीव मोर। माइक्रोसॉफ्ट विजन स्टेटमेंट शोज दैट द कंपनीज टारगेट मार्केट एंड प्रोडक्ट वैल्यू। Microsoft mission statement presents the global market scope of the business and a general idea about benefit of business to its customers. However, such information is still not clearly defined to represent the business. बहुत सारे products बनाते हैं, software तो देते ही है, जैसे Windows, MS Office and all. Devices जैसे Xbox बनाते हैं, computers के लिए games बनाते हैं, क्लाउड प्लेटफॉर्म्स देती है, आईटी डेवलपर्स के लिए अजोर सॉफ्टवेयर देती है, और स्टूडेंट्स के लिए हर चीज थोड़ा सस्ते में एजुकेशन वर्जन हर चीज का होता है इनके पास। फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में रैंक कितनी है माइक्रोसॉफ्ट की? वेरी गुड रैंकिंग, 15th। 2023 की लेटेस्ट रैंकिंग है 15th, एंड फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कॉर्पोरेशन में रैंक है 9th। क्या अब तक की सबसे बेस्ट रैंक है आपने देखी हुई? Yes, सबसे अच्छी रैंक है अब तक की। एंड माइक्रोसॉफ्ट रैंक second on the Forbes World's Best Employers List 2022. Microsoft Taiwan and Asia's leading media technology company KK Box Group jointly announced the launch of global strategic partnership that will migrate the group subsidiary KK Box Music Streaming Services to Microsoft Azure Cloud Platform. KPMG, Big Force, one of the Big Fours, expects to invest $5 billion in digital strategy and expand Microsoft Alliance to accelerate professional services transformation. So yeah, that's all about Microsoft. We move ahead. Anyone who can tell me the full form of IBM? International Business Machine. Incorporation in 1911. Headquarters, New York, United States. Chairman, President and CEO, Mr. Arvind Krishna. Yes, guys, he's an Indian. He's the President and CEO, Chairman of IBM. And the CFO is James Kovanoff.
इज द CFO. IBM, ये पहले IBM बहुत पुरानी कंपनी है, लाइक इट इज देयर फ्रॉम विच ईयर 1911. ये अगर इतना सोच लेते कि कंप्यूटर्स घर के लिए भी यूज कर सकते हैं, अगर बस इतना सोच लेते ना ये कि कंप्यूटर्स घर के होम कंसेप्ट भी हो सकता है, बस इतना ये लोग अपने दिमाग में ले आते और इस पे काम करते तो एप्पल को और माइक्रोसॉफ्ट को कभी जगह ही नहीं मिलती. दे वेर मेकिंग कंप्यूटर्स फॉर बिग इंडस्ट्रीज. इन्हें नासा के लिए कंप्यूटर बनाना तो आईबीएम बनाएंगे ऐसा. यानी मून लॉन्च में जो कंप्यूटर्स यूज हुए थे वो आईबीएम ने प्रोवाइड किए हुए कंप्यूटर्स थे नील आर्मस्ट्रांग के वक्त. व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू कि आईबीएम ने बस एक बात नहीं सोची कि होम पर्पस के लिए भी आईबीएम की मशीन यूज हो सकती है. ये सोच नहीं पाए वो लोग, यकीन नहीं था उनको. आईबीएम इज एन अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक कंपनी. इट ऑपरेट्स इन 170 कंट्रीज अक्रॉस द ग्लोब. इट मैन्युफैक्चर्स एंड मार्केट्स कंप्यूटर हार्डवेयर, मिडलवेयर एंड सॉफ्टवेयर एंड ऑफर्स होस्टिंग एंड कंसल्टिंग सर्विसेज इन एरियाज रेंजिंग फ्रॉम मेनफ्रेम कंप्यूटर्स टू नैनोटेक. It is a major research organization holding the record for most patent generated by a business. Inventions by IBM including ATM. ATM किसने invent किया है? IBM. The PC, the floppy disk, the hard disk drive, magnetic strip card, relational database, SQL, programming language, UPC barcode, dynamic RAM. ये जो हम लोग RAM use करते computer में, ये सब कुछ किसने बनाई है? IBM. IBM in India, IBM. Partnership in Indian subsidiary of IBM. Sandeep Patel is the managing director of IBM. IBM entered India in 1992. ये सब ये जो भी इंडिया में आया ये 1990s में ही कैसे है? 1991 में क्या हुआ था इंडिया में? LPG, liberalization, globalization and privatization. Correct. With Tata joint venture called as Tata Information System Limited के साथ IBM साथ में आया था. So guys, this is how the logo has historically has been developed and today we have IBM. बहुत ही पुराने जमाने से 1885 से इसकी शुरुआत हुई. एक्चुअली आईबीएम का नाम भी नहीं था जब मैंने कंप्यूटिंग स्केल को पेटेंट करवाया था इस पिट्रॉट से. देन अलेक्जेंडर डे इन्वेंटेड डायल रिकॉर्डर. हरमन हॉलेट पेटेंटेड द इलेक्ट्रिक टैबलेटिंग मशीन. यू नो विलर्ड बंडी इन्वेंटेड अ टाइम क्लॉक टू रिकॉर्ड अ वर्कर्स अराइवल एंड डिपार्चर टाइम ऑन पेपर टेप इन 1889. इन जून 16, 1911 द फोर कंपनीज वर अमलगमेटेड इन न्यूयॉर्क स्टेट. ठीक है. एंड इट वॉज लेटर रीनेम्ड एज इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स इन 1924. विजन क्या है? आईबीएम शुड बी द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ऑफ एनी न्यू एंटरप्राइज डेटा सेंटर माइग्रेशन शॉर्टलिस्ट. यानी आईबीएम का ही नाम पहले आना चाहिए. जो भी अगर कुछ डेटा सेंटर से रिलेटेड काम करते तो पहला नाम आना चाहिए आईबीएम का. मिशन टू लीड द इन्वेंशन डेवलपमेंट मैन्युफैक्चर ऑफ इंडियाज मोस्ट इंडस्ट्रीज मोस्ट एडवांस्ड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज इंक्लूडिंग कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर स्टोरेज सिस्टम एंड माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स. प्रोडक्ट्स भी देते हैं एनालिटिक्स क्लाउड कॉग्निटिव कॉमर्स इंटरनेट ऑफ थिंग्स इंडस्ट्री सॉल्यूशंस सिस्टम्स मोबाइल सिक्योरिटी एंड सोशल एंड सर्विस सेगमेंट्स में बिजनेस कंसल्टिंग टेक सर्विसेज फाइनेंसिंग इंडस्ट्री एक्सपर्टाइज एंड ट्रेनिंग एंड स्किल्स. ग्लोबल फॉर्च्यून 500 में क्या रैंकिंग है आईबीएम की? इट रैंक्स 42nd एंड आईबीएम रैंक्स 175th ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पब्लिक कॉर्पोरेशन लिस्ट 2023. इट रैंक्स 3rd ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयज लिस्ट 2022. So guys, I guess best employees list में सबसे अच्छी ranking आपने कभी देखी होगी तो IBM की होगी. IBM acquired Red Hat. Okay, Microsoft का क्या ranking है? तो फिर Microsoft है ना ये best ranking. Microsoft followed by IBM. IBM acquired Red Hat in 2019 for $190 per share in cash, representing a total equity of approximately 34 billion. बहुत ही महंगा खरीद लिया यार. IBM released a study by IBM Institute of Business Value on the hybrid cloud market in India. According to it, 99% of Indian companies are set to adopt multiple hybrid cloud within next 3 years. Guys, थोड़ी सी patents की बात करते हैं. Tech giant IBM on January 14 said it has received record 9,262 US patents in 2019, with India being the second highest contributor. IBM Inventors received 9,262 US patents. Achieving a milestone of most patents ever awarded to a US company and marking the company's 27th consecutive year of US patent leadership. 27 साल से पहले रैंक पे patents में IBM. In 2019, IBM was granted patents across key technology areas like artificial intelligence, blockchain, cloud computing, quantum computing and security. IBM inventors from India received over 900 patents, the second highest contributor to the global tally after US. The few of the patents filed from India including infrastructure cost and benefit tracking, automation and validation of insurance claims from infrastructure risk, failure in the multiprocessor computing environment, and eye contact based information transfer.
इन सबका पेटेंट ले रखा है आईबीएम ने. इंटरनेशनल बिजनेस मशीन दैट वॉज फॉर यू. द लास्ट कंपनी फॉर द डे टिंग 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 टिंग. सो गाइस मेरा सवाल है, इज इट अ सीपीयू? इज इट अ, इज दिस बॉक्स अ सीपीयू? काफी सारे लोग यस कहेंगे, काफी सारे लोग नो कहेंगे. टेल मी फाइनल बताओ. गाइस दिस इज नॉट अ सीपीयू. नो. गाइस दिस इज नॉट अ सीपीयू, दिस इज जस्ट अ बॉक्स. इसके देखो स्टिकर लगा हुआ है इंटेल i7 को इनसाइड. इसका मतलब इस बॉक्स के अंदर आपकी रहेगा प्रोसेसर रहेगा. ये जो प्रोसेसर है इसको कहते हैं सीपीयू और ये बनाता है मेजरली. अगर आप कोई रैंडम लैपटॉप ऊपर देखोगे तो आपको उसमें प्रोसेसर इंटेल का ही मिलेगा. मेरा ये लैपटॉप जो मैं यूज कर रहा हूं आपको सिखाने के लिए वो देख लेते हैं. ठीक है ये लो. मैं गया माय कंप्यूटर में, गया प्रॉपर्टीज में, गया ये देख लो. देखो प्रोसेसर का नाम देख लो. क्या है प्रोसेसर का नाम देखो. डेस्कटॉप डिवाइस नेम के नीचे देखो सेकंड हियर. ये तो चेक दिस. प्रोसेसर कौन सी कंपनी का है देखो. 11th जनरेशन इंटेल कोर i3. तो यू टेक अ नेम. आप अपना कंप्यूटर का प्रॉपर्टी चेक कर लो. 90% चांसेस रहेंगे कि वो इंटेल का ही रहेगा. इनकॉर्पोरेशन 1968, हेडक्वार्टर्स कैलिफोर्निया यूएस. चेयरमैन इज मिस्टर ओमार इशराक. मिस्टर ओमार इशराक इज द चेयरमैन ऑफ इंटेल. प्रेजेंट हेड इज पॉल पैट्रिक पॉल जेलसिना एंड सीएफओ इज डेविड जिस्ना. इंटेल इनकॉर्पोरेशन इज एन अमेरिकन मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन एंड टेक कंपनी. इट इज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एंड हाईएस्ट वैल्यूड सेमीकंडक्टर चिप मेकर्स बेस्ड ऑन द रेवेन्यू एंड इन द इन्वेंटर ऑफ x86 सीरीज ऑफ माइक्रोप्रोसेसर. द प्रोसेसर फाउंड इन मोस्ट पीसीज. इंटेल सप्लाइज प्रोसेसर. यानी तुम कौन सा भी कंप्यूटर ले लो, एप्पल ले लो, एचपी ले लो, लिनोवो ले लो, डेल ले लो, उसमें प्रोसेसर आपको इंटेल का ही मिलेगा. इंटेल कॉर्पोरेशन वाज फाउंडेड इन July 18, 1968 बाय सेमीकंडक्टर पायनियर्स रॉबर्ट नॉइस एंड गॉर्डन मूर एंड वाइडली एसोसिएटेड विद एग्जीक्यूटिव लीडरशिप विजन ऑफ एंड्रू ग्रूव. द कंपनीज नेम वाज कंसीव्ड फ्रॉम द वर्ड इंटीग्रेटेड एंड इलेक्ट्रॉनिक्स. तो इंटेल जो वर्ड है ये वर्ड दो वर्ड से बना है. कौन से इंटी आईएनटी और ईएल. इंटेल इंटीग्रेटेड का आईएनटी और ईएल इलेक्ट्रॉनिक्स का. द फैक्ट दैट इंटेल इज आल्सो द टर्म फॉर इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन आल्सो मेक्स द नेम एप्रोप्रिएट. मिशन क्या है इनका. टू बी डिलाइट फॉर आवर कस्टमर्स एम्प्लॉइज एंड स्टेक होल्डर्स बाय रिलेटिवली लिविंग प्लेटफॉर्म टेक एडवांसमेंट दैट हैज बिकम एसेंशियल टू द वे वी वर्क एंड लिव. इंटेल कोर वैल्यूज आर कस्टमर ओरिएंटेशन, डिसिप्लिन, रिस्क टेकिंग, रिजल्ट ओरिएंटेशन, क्वालिटी एंड ग्रेट प्लेस फॉर वर्क. ये लोग डिवाइसेस बनाते हैं, सिस्टम्स बनाते हैं, प्रोसेसर्स बनाते हैं, किट्स बनाते हैं, चिपसेट्स बनाते हैं, सर्वर प्रोडक्ट्स बनाते हैं, नेटवर्किंग, वायरलेस और अदर सॉल्यूशंस भी ये देते हैं. फॉर्च्यून 500 में इनकी रैंकिंग, ग्लोबल फॉर्च्यून 500 में इनकी रैंकिंग है 40th इन 2023 और रैंक थोड़ी सी लंबी रैंक है 422nd. इंटेल रैंक 77th ऑन द फोर्ब्स वर्ल्ड्स बेस्ट एम्प्लॉयर्स लिस्ट. Intel has acquired artificial intelligence chip maker Habana Labs, an Israel-based lab of approximately $2 billion in December 2019. Intel Corporation sold the majority of smartphone modem business to Apple, valued at $1 billion in 2019. So guys, that was all about Intel and global companies which we started. We are done with Amex. Correct, guys? Amex kiya aur kya kiya humne? नेस्ले किया हमने. नेस्ले, देन वी डिड माइक्रोसॉफ्ट, देन वी डिड आईबीएम, देन वी डिड इंटेल. ऑलराइट, सो आर वी रेडी फॉर द क्विज गाइस? ऑलराइट, हियर वी गो. लिंक तो आपके पास है ही. चलो शुरू किया जाए.
Are you ready, guys? Are we good to go? Sir, one minute. All right, guys, here we go. First question. Go, go, go. German public companies ends with limited incorporation INC, PLC and GmbH. German public companies ends with everyone has voted, I guess the answer is GmbH. Limited to India mein hota hai. Incorporation kaun si country mein hota hai batao? INC? American companies. PLC? British companies. Okay. GmbH is German. Well done, guys. Let's check out the leaderboard. Samit is first. Trujan is second. Karl is third. Mars is fifth. Pratibha is sixth. Magical. Sampada, Hiren, Sachi and Shlok. Well done, guys. We move on to the next question, guys. Are you ready? Next question. Go, go, go. Headquarters of Nestle is in Berlin, Switzerland, Bern, Switzerland, Zurich, Switzerland, Vevey, Switzerland. Headquarters of Nestle. So Switzerland to hame pata tha. Answer is Vevey. Berlin to country, Berlin to जर्मनी का कैपिटल है. बर्लिन तो स्विट्जरलैंड में है भी नहीं, बट कोई बात नहीं, छोड़ो. समित इज नॉट लीविंग एनीथिंग डाउन, सो समित वाज द फास्टेस्ट, देयरबाय ही मेंटेन्स द लीडर बोर्ड. वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, गाइस. कम ऑन, गो गो गो. This company supplies processors for computer system manufacturers such as Apple, Lenovo, HP and Dell. The answer is Intel. Abhi padha tha humne. Chahe wo Apple ho, Lenovo ho, HP ho, Dell ho, sabko ek hi company supply karti processor ko, wo hai Intel. Isme to sabne almost sahi kiya hai. Well done, guys. Well done. Bahut badhiya. Sujan was the fastest in this question. He is 7 points behind Samit. Well done, Sujan. Two more questions to go, guys. Come on. Go, go, go. Arvind Krishna is the CEO of which company? Amex, IBM, Microsoft, Intel. The answer is IBM, International Business Machines. Leaving no stone unturned. Well done, guys. Bahut badhiya, Samit. Sujan aage nikal jayega abhi. Sujan was the fastest in this question. All right. So, Sujan is 26 points ahead of you, Samit. 4 points behind, we have Shlok, then Sahil. Chalo. Uske baad Hiren. Chalo, last question, guys. All the best. Go, go, go. Come on. All the best. Satya Nadella holds which key position in Microsoft? Chairman, CEO, CFO, both A and B. Satya Nadella, Chairman, CEO, CFO. The answer is both A and B. Shrujan ka ye answer galat ho gaya. Aur shayad Samit ka bhi answer galat hua. Hamare Khan sahab was the fastest. Sahil Khan is first. Followed by Hiren, then Atashri, then Heath Hartstrom, Shreya Immortal, Varun Bansal, Y. Yash, oh Yash, then Purnima and Srujan. Well done, guys. Bahut badhiya. Chalo, guys, do well. All the best to all of you. Hamara ek aur lecture bacha hai. We are left with only one single lecture of the very last chapter of the syllabus of BCK, Business Organization, and that chapter is Business Organization. Mein hame sirf kuch companies hamari bachi hai.
बस 5 कंपनीज अभी बची है एंड वी विल बी डन इन द लास्ट बाय द नेक्स्ट लेक्चर. ऑलराइट गाइस, दिस इज बांगो सेंडिंग ऑफ, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. टिल देन टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, स्टडी वेल, बाय बाय गाइस.